के वॉइस स्पेशल में बात करेंगे अमेरिका में क्रिकेट के फरोग के लिए क्रिकेट सुपर लीग के इनेकाद बारे, जिसे पाकिस्तानी कम्युनिटी बेहद सराह रही है। पाकिस्तानी सुपर लीग ऑफ यूएसए के नाम से मंसूब सीरीज के उमूर के लिए मीटिंग का इनेकाद किया गया। तो आज का वॉइस स्पेशल पीएसएल यूएसए के नाम। इस सीरीज से न सिर्फ पाकिस्तानी कम्युनिटी का मस्बत किरदार मजीद वाज़ेह होगा, बल्कि नौजवानों में क्रिकेट देखने और खेलने के जज्बे को भी तकवीयत मिलेगी। मीटिंग में पीएसएल यूएसए इंतजामिया, टीम ओनर्स, खिलाड़ियों और पाकिस्तानी कम्युनिटी के मुख्तलिफ शोबाहाए जिंदगी से ताल्लुक रखने वाले अफराद ने शिरकत की। सीरीज के मैच रवामा के अवाखिर में 28 मई से 31 मई के दौरान मेरियन पार्क ब्रुकलिन में खेले जाएंगे, जहां शायकीन का दाखिला मुफ्त होगा। पीएसएल यूएसए के कायम में तंजीम P1 स्पोर्ट्स को मरकजी हैसियत हासिल है। पाकिस्तानी कम्युनिटी में अपने तई ये एक मुनफरिद क्रिकेट लीग होगी। पीएसएल यूएसए की क्रिकेट बैठक का आगाज कलामुल्ला से किया गया। पीएसएल यूएसए के जनरल सेक्रेटरी तैमूर हैदर ने हॉल में मौजूद तमाम अफराद का शुक्रिया अदा किया और P1 स्पोर्ट्स के साथ साथ पीएसएल ऑफ यूएसए के बारे में तफसीली आगाही दी। सब आज उधर बैठे हैं, आप सबका आने का बहुत बहुत शुक्रिया। So P1 Sports is a non-profit organization registered in New York. We have been conducting various cricket tournaments all over the tri-state area for the last 10 years. Some of the notable tournaments that you might have heard of, Green Line Independence Cup, New York Open, Indo-Pak Series in New Jersey, Tri-State T20 Bash also in New Jersey, and Indo-Pak Cup that we did in Lauderdale Park as a day-night tournament also in New Jersey. So we have been heavily involved in not only just playing cricket, but also promoting it at a grassroots level, getting youth involved, along with having established international players come out and participate in all our events. In the last 6 to 7 years, we have had involvement of about more than 1,000 players that have taken part in the tournaments, including international players like Mohammad Asif, Salman Butt, Mohammad Khalil and Saeed Ajmal. We have had the pleasure of hosting these big players. We have also had the pleasure of hosting teams from all over the US. Teams coming all the way from Florida, teams coming from Texas to take part in our events. पीएसएल यूएसए के जनरल सेक्रेटरी तैमूर हैदर ने हॉल में शरीक अफराद से गुफ्तगू करते हुए ये भी कहा कि असर हाजिर में क्रिकेट का फरोग आइंदा आने वाली नस्लों के लिए मशले राह होगा, इसलिए पीएसएल यूएसए सीरीज का इनेकाद नागुजीर है। बीइंग पाकिस्तानी एंड फ्रॉम साउथ एशिया, आई थिंक इट्स आवर रिस्पांसिबिलिटी टू हैव आवर किड्स नो दैट यू नो क्रिकेट फॉर अस इज पार्ट ऑफ योर डेली लाइफ व्हेन यू आर ग्रोइंग अप. So we want the future generation of our future generations to know that you know what their forefathers played, what they loved, and give them a chance or give them an introduction into this beautiful sports of cricket. And now with the introduction of IPL and PSL, cricket has become a global brand. So that was the whole concept of introducing PSL of USA. We had done tournaments where all the ethnicities and all the backgrounds were involved, but we felt that it was about time that we actually did something for the Pakistani community and Pakistani community only. So we're launching today Pakistani Super League of USA. This will be our first year conducting this league. We plan to grow this into a yearly league that is going to involve players from Pakistani descent, both especially giving focus to the youth and local players. तैमूर हैदर ने आसिम मलिक का तारुफ करवाया और पीएसएल यूएसए की तकरीब में ख्यालात के इजहार के लिए दावत दी। P1 Sports, मिस्टर आसिम मलिक, मिस्टर आसिम हैज बीन एन एवरेज क्रिकेट प्लेयर, फॉलोअर ऑफ क्रिकेट एज वेल. He
He's an entrepreneur that runs multiple businesses and has is also famous for his philanthropic work through the Pakoli organization, which is the biggest community Pakistani community-based organization based in Nassau County, New York. So now I'd like Mr. Asim to actually say a few words, and then you know we will continue. Thank you. Thank you. आसिम मलिक ने क्रिकेट के फरोग के लिए अज़्म का इआदा किया, तमाम लोगों से कामयाबी के लिए दुआ भी की। I extend my sincere thanks to tournament organizing team committee, to all my friends and well-wishers. I assure that you would have a blast watching PSL and assure you immense enjoyment and entertaining cricket. May Allah bless you all. Thank you very much for coming. इसके बाद टूर्नामेंट टाइटल स्पॉन्सर सीनियर वाइस प्रेसिडेंट पीएसएल यूएसए डॉक्टर कमर शहजाद ने गुफ्तगू करते हुए कहा कि सब लोगों को एक प्लेटफॉर्म पर जमा करना बेहद मुश्किल काम था, लेकिन लोग मिलते गए और कारवां बनता गया। डॉक्टर कमर शहजाद ने ये भी कहा कि पीएसएल यूएसए हर साल मुनक्किद की जाएगी। सबसे पहले तमूर का, आदर का और सबका शुक्रिया जिन्होंने इसको ऑर्गेनाइज किया, और ये सबसे बड़ी बात थी इसको ऑर्गेनाइज करना। और मेरे ख्याल में सबसे जो मुश्किल काम है वो स्टार्टिंग है, तो आज इंशाल्लाह इसकी स्टार्टिंग हो गई है और अल्लाह ने चाहा तो ये कंटिन्यू चलेगा हर साल। अल्लाह इसको कामयाब करे और आप सबको इसका अजर दे जिन्होंने इसको पाकिस्तान कम्युनिटी के लिए स्पेशली अरेंज किया है। आप लोगों की दुआओं से और मेहरबानी से इंशाल्लाह पाकिस्तान कम्युनिटी इससे यूनाइट होगी, जो सबसे बड़ी बात यह है, ताकि हम अपना जो पार्ट है अमेरिका में वो अदा कर सकें। नाज़रीन, यहाँ वक्त है एक मुख्तसर वक्फे का, हमारे साथ रहिए। पाकिस्तानी सुपर लीग न सिर्फ खेल की सरगर्मी है बल्कि क्रिकेट के पैगाम से कम्युनिटी को यकजा करने का फार्मूला है। पीएसएल यूएसए के जनरल सेक्रेटरी तैमूर हैदर ने सीरीज में शामिल टीम्स और इनके ओनर्स के बारे में बताया। आई वुड लाइक टू अनाउंस ऑल द टीम्स अलोंग विद द फ्रेंचाइज ओनर्स एंड एज आई टेक देयर नेम आई वुड लाइक देम टू स्टेप अप टू द स्टेज एंड यू नो से अ फ्यू वर्ड्स एज वेल। आई विल स्टार्ट विद कोल्टा लायंस, दैट्स आवर टीम नंबर 1. Franchise owners are Nadeem Bashir and Salim Bashir. Second team, Rawalpindi Express, the franchise owner, Mr. Qasim Ghuman. Third team, Islamabad Tigers, the owner is Haider Ali Khan. Good morning. I think he's on the way. The fourth team from the city of Gujranwala, we have Gujranwala Wolves, the franchise owner Hafiz Suhail Anwar Sahib. Next team, which is Peshawar Cheetahs, and the franchise owners actually come all the way from the city of Boston. I think they haven't been able to make it yet, but the franchise owners are Mr. Muqaddas Reza and Mr. Zishan Mohammed. They will be participating from Boston. Or I guess the most famous team that everyone would love to be a part of is Lahore Badshahs. The franchise owners are Mr. Muhammad Ali and Mr. Jay Meer, who's also running the national community. Our next team is Multan Royals from the city of Saints. The franchise owners are Malik Irfan and Muhammad Umar Zia Chaudhry. We have our next team that's actually coming all the way from the state of Texas. The name of the team is Kamo Ki Kisans, and the franchise owner is none other than Mr. Saki Mohammed.
He could not make it, but he sent us his warm remarks. Our next team is from the city of Sialkot, the city famous for all the cricket equipment that gets transferred all over the world. The team name Sialkot Warriors, and the franchise owner is none other than our P1 president, Mr. Asif Malik. इसके बाद वो वक्त आया जिसका इंतजार आप सबको होगा। PSL USA क्रिकेट लीग खेलने वाली टीम्स की ऑफिशियल किट की रुनमाई की गई। के बाद बारी आई ड्राफ्टिंग की। लीग के लिए ग्रुप और किस ग्रुप में खेलेगी कौन सी टीम, इसका फैसला बजाय इंतजामिया के करने के पर्चियां डालकर किया गया। ये अमर काफी दिलचस्प रहा, आइए आप भी देखिए। मोहम्मद अली EV9X के मालिक और लाहौर बादशाह फ्रेंचाइज के ओनर हैं। इनके दूसरे साथी जे जवान हैं। वो सटीवी से बातचीत करते हुए मोहम्मद अली का कहना था कि मेरे पास कुछ लोग आए कि क्रिकेट के फरोग के लिए ये लीग जरूरी है, तो मैंने सोचा कि ये लीग सिर्फ क्रिकेट का फरोग ही नहीं बल्कि पाकिस्तानी कम्युनिटी के बेहतर किरदार को तमाम कम्युनिटीज के सामने लाएगी। मैं EV9X का ओनर हूँ और यहाँ पे एक फ्रेंचाइज है लाहौर बादशाह, जिसका मैं ओनर हूँ, को ओनर। मेरे साथ जे जवाद हैं और हम लोग दो लोग हैं जो कि इसको ओन करते हैं। ये जब कॉन्सेप्ट लेकर आए थे मेरे पास उमर और नौशेर, और उन्होंने मुझे बताया कि भी एक पाकिस्तान सुपर लीग करवाना चाह रहे हैं कि जिसमें सिर्फ पाकिस्तानी प्लेयर्स और वो ही सिर्फ वो खेलेंगे और उसकी पाकिस्तानी कम्युनिटी की फ़रोग के लिए और उनकी जो ना क्रिकेट के अंदर वहाँ पे उन लोगों को बताने के लिए कि जी क्रिकेट हो रही है और क्रिकेट है। तो मैंने कहा जी ये दिस इज़ अ वेरी गुड आइडिया, तो मैं आई वुड लाइक टू बी अ पार्ट ऑफ इट। अब चूँकि मैं लाहौर में से पैदा हुआ हूँ और लाहौर से आया हूँ, तो मैंने कहा भी मेरी तो टीम होगी लाहौर बादशाह और ये एक चैंपियन टीम होगी इंशाल्लाह। इन बहुत ज़बरदस्त हम लोग मुकाबला देंगे जी बाकी सब टीमों का, सबको गुड लक और लाहौर बादशाह चैंपियन होगी। मैं आई एम टेलिंग यू राइट नाउ। HNS कंस्ट्रक्शन के मालिक और टूर्नामेंट टाइटल स्पॉन्सर सीनियर वाइस प्रेसिडेंट PSL USA डॉक्टर कमर शहजाद ने कहा कि PSL USA का मकसद नई नस्ल को वीडियो गेम्स की मस्नूई दुनिया से हकीकी जिंदगी के मैदान में लाना है। तो हम ये जो इवेंट करवा रहे हैं ये हम पाकिस्तान कम्युनिटी के लिए करवा रहे हैं ताकि हमारी आने वाली नस्लें वो इंस्टेड के हर वक्त वो वीडियो गेम खेलती रहें या ये डिवाइसों पे खेलते रहें, वो ग्राउंड में आएं और हेल्थी एक्टिविटी करें। इससे हमारी कम्युनिटी को फ़ायदा होगा, हमारे बच्चे आपस में जुड़ेंगे और उनको पता चलेगा कि हमारा कल्चर क्या है और इस कल्चर से वो बेहतर किरदार अदा कर सकते हैं अमेरिकन कम्युनिटी में। अमेरिकन के साथ उनका बेहतर और हेल्थी एक्टिविटीज़ में पार्टिसिपेट करना बहुत ज़रूरी है। पाकिस्तानी क्रिकेट की तरक्की और पाकिस्तानी कम्युनिटी में क्रिकेट के शोर को उजागर करने के लिए लीग का इनेकाद जरूरी है। इन ख्यालात का इजहार PSL USA के जनरल सेक्रेटरी तैमूर हैदर ने वोसा टीवी से बातचीत में किया। उन्होंने कहा कि सीरीज के तमाम मैच मेरियन पार्क ब्रुकलिन में होंगे, जहां दाखिले के लिए टिकट की जरूरत नहीं। हमारा फर्स्ट एडिशन है जिसमें 10 टीमें हिस्सा लेने जा रही हैं। हमारे सारे मैचेस इंशाल्लाह ताला मरीन पार्क ब्रुकलिन में होंगे, जहां कोई मैचेस पे कोई टिकट नहीं है, बल्कि हम लोग सारी फैमिलीज़ को, पाकिस्तानी फैमिलीज़ को इनवाइट कर रहे हैं ताकि वो आएँ क्रिकेट एग्जीबिशन में। हम लोग सबको इंशाल्लाह फूड और रिफ्रेशमेंट्स प्रोवाइड करेंगे एंड इट विल बी अ वेरी गुड टूर्नामेंट। तो आप सबसे गुजारिश है कि आप आएँ, पाकिस्तान के क्रिकेट को सपोर्ट करें, इस इवेंट को सपोर्ट करें एंड वी विश विल सी यू ऑल देयर। थैंक यू। P1 स्पोर्ट्स के सदर आसिम मलिक का कहना था कि पाकिस्तानी कम्युनिटी के लिए PSL लीग USA एक सेहतमंदाना इवेंट है, इसलिए कम्युनिटी से अपील है कि वो इसमें जरूर शिरकत करें। मेमोरियल डे वीकेंड के ऊपर, तो इसलिए इंशाल्लाह ताला हम सब कम्युनिटी को मैसेज देते हैं कि प्लीज़ इसमें पार्टिसिपेट करें, आएं और इंजॉय करें अपनी फैमिली के साथ। हम इसमें सबको फूड भी प्रोवाइड करेंगे, हर तरह का इंशाल्लाह ताला एंटरटेनमेंट भी करने की कोशिश करेंगे इंशाल्लाह। तैमूर हैदर ने तकरीब के इख्तिताम पर हाजरीन और फ्रेंचाइज ओनर्स का शुक्रिया अदा किया।
not only this tournament but all our tournaments that we have conducted in the past. Whenever we have asked these individuals and companies for help promoting the game of cricket for Pakistani youth, for American youth, all events that we have organized, these people have stepped up each and every time and always helped us with the cause.